inspired you to write this book? And, you know, what is it about? We would want to know that. Basically, this story is fiction, but yeah, it's inspired by true events. Which happened. What are you doing? पहली बार इतने लोग के सामने बोल रहे हैं। आवाज नहीं है। So, I was at Amity like 8 years back, and something happened. I fell in love, and basically, and this is how it arrived here. So, to me, this book is not something I have started writing as an author. I didn't know that I could even write a book. To me, this book was, I wanted to give a tribute to the girl who is mentioned in the book. No, she's not here, and the real name is not mentioned in the book. I'm looking at all the girls. but she knows everything about it. She's actually the first reader of the book. So you will get to know what has happened if you read the book. Is she pregnant? All right. Yeah. Okay. So. Hey, I would like to answer that. Hey, क्या ना तुम्हारी generation में जो हो रहा है ना वो वहाँ पहले नहीं होता था. It's not all about pregnancy, brother. और भी चीजें होती हैं life. Okay. So a life beyond love, right? Richard, and anything else that you want to say? And because there's something I would ask, I would like to ask the brothers. Yeah. So you know what? Why don't you take the mic as well? And you. So a life beyond love. What is your take on it? What do you think a life beyond love would be like for you guys? You know, I know you guys talk so much about love, and you know you believe in that. You believe that the love. I mean, world lives on love. So what is your take on it? So whatever I read quite a portion of the book, I haven't been able to finish it, but I know exactly what it's about. And eventually, that's I think the highest state of being. उस वो एक ऐसी state है जहाँ तक eventually हर इंसान को पहुँचना चाहिए, which is it's love is actually about if you really love somebody, it's like how if I love my daughter. So it does not matter what I want from her, it's about what she wants from life. तो हम बच्चों की तरफ हमारा अनकंडीशनल होता है, बिकॉज व्हाटएवर दे वांट, व्हाटएवर इज गुड फॉर देम वी डू फॉर देम, वेदर वी लाइक इट और वी डोंट लाइक इट, इट्स गुड फॉर देम सो वी डू इट. बट जैसे ही एक रोमांटिक रिलेशन होता है उसमें भी ट्राई वी स्टार्ट एक्सपेक्टिंग एंड हम उसको एनफोर्स करने लगते हैं. सो वी ट्राई टू चेंज द पर्सन, यू वॉन्ट दैट पर्सन टू बी द वे यू लुक एट दैट पर्सन एंड नॉट दैट द वे द पर्सन इज. सो व्हाट आई लव अबाउट दिस इज एंड नॉट अबाउट द बुक बट व्हाट ही डिड is actually, if you love somebody and you realize that this girl is maybe happier being doing something else or being with somebody else, so his, that's true love, that he wanted, he loved her, so he wanted her to be happy, and he wanted, so kisi ko khush dekh ke jab mere ko khushi hoti hai to wo sachcha pyar hota. So he followed that journey, and I honestly love that about him. He's the most sincere person I've ever met in my life, one of the most, by the way. So iski life beyond love is life all about work. I don't think he has a life beyond work anymore. So he should write a book saying life just till work. There's nothing beyond work. That's what his life is. But I love it because he's the one who takes care of us, and हमारी जो पूरी backbone है वो एक छोटा packet पड़ा था वहाँ पे. I'm sure Amit would love to add. I totally agree to that one. By the way, Richard is such an amazing person. He works so hard, as Mr. Manmeet said, one of the most hardworking person even I've come across in my life. I have absolutely no idea where does he find the time to write this book, conduct this event. Hats off to you, Richard. Hats off. All right, moving to Mr. Harmeet. What do you have to say about it? So,
So first of all, I would like to congratulate Sir Ruchir. I will give you a reason why I'm calling him Sir, not just to make you all feel happy. I believe that in the British, when someone achieves a certain pedestal of success, they address you as Sir. They give you the title of Sir. So at such a young age, with a profession like event business and artist management, if the man has got the courage and has the vision to write a book on love, I think we need to give him that. We need to call him Sir Ruchir, because not many people who I know are like very intellectually ahead of life, they have even thought of writing a book on love. You know, usually you would write book on your own profession, on your brothers, sisters, or whatever. So Sir Ruchir, this is absolutely you deserving. And my personal opinion about this thing, see, I'll tell you what, he's just copied my idea. So you mean to say basically the inspiration has come from there, right? Coincidentally, you know what, I'll tell you honestly, coincidentally, I believe in the same. In fact, I've been wanting to write a book in which I've just scribbled down. He's in fact translated my voice recordings of that book. It has certain portions of love. That book is on spirituality, in which one of the 10 commandments that I've written in the book, first is non-judgmental, you should not judge anyone. Second is unconditional love, which is the second commandment of my life, that if I love anyone, if I work with anyone, it is unconditional love. Okay, so this book is actually about unconditional love, and the amount of times I think he's fallen in love in that book, that I read a few pages. Oh yeah, yeah, yeah. We come back to that. I don't know if it's him, it's fiction. He's kept it thoda double meaning rakha bhai ne ki pat samajh mein aa nahi raha ki iski khud ki story hai, isne bahut acche se ghumaya hum logo ko, lekin I believe ki it's come from his heart and it's beautifully written, and the amount of times you've fallen in love, it's I think aajkal ki generation mein Akash jaise jo ladke hote hain who they do fall in love every second day. So come on, let's be honest, Akash. Yes, I have a lot of girlfriends. What I love about Akash is he's one of the most honest men I've met. So, I would sum it up like this, that about Ruchir. I would like to talk about Ruchir, because book is self-explanatory. You'll read everything about the book, and let's keep it to that. Otherwise, aap log kharidoge nahi. So, but I will talk about Ruchir, that the way he's written this book, I think his nature is like that. He's not just like Manmeet and you know, Himani, you said he's always working. Where does he find the time to write the book? And we've never seen that side of him. But actually, how I define love is that love should be inside your heart and soul for everything. That's what his Ruchir is all about. His love for his work, his love for his people, for us, the way he gives his life for us day and night. He doesn't sleep when we travel for shows. He doesn't sleep in the night till he makes sure he even a band member's car and his ticket reaches him at 4 o'clock in the morning. So his love for his work, his love for his girls, his love for his parents who are here, his love for all of you shows that he is one of the most romantic men. And you know, we don't judge a book by the cover. Yeah. I would just like to add one thing. Actually, I would like to correct myself. I think his life is. His actual life is life beyond work. Because work to khatam ho jata hai jab show raat ko khatam ho jata hai. But iski life, so if we actually had a younger brother, I don't think usne bhi humko itna pyar kiya hota hai, itna khayal rakha hota hamara, ki jab hum show khatam karte hain raat ko 2:30 baj jate hain. To ek choti si, within 1 minute, I'll narrate Ruchir Saxena to you guys, okay? You all should know this. So his life starts at 5:30 in the morning when he calls all of us, including the band members, wakes everybody up, okay? 6:30 we have to take a flight. He's the first one to reach there. He's the first one to go and sare boarding passes ready lagta hai. And he's calling everybody. I'm missing the point. So when we get down, so jaise gaadi chalti to driver ka phone aata hai. Nahi pehle phone aata hai ki sir driver niche aa chuke hain. Hum subah ghar se apne driver niche hamare aa chuke hain, phone karke batata hai. When we get down, so the driver ko call aata hai. Haan bhaiya nikal gaye. So he's calling the driver, checking whether we have left or not. So and this is happening to all, about 10 of us. When we reach there, there's boys there. So like the other day, I reached half an hour earlier. He was sitting there, waiting for me. So he quickly said, "You have your boarding pass. Listen, you go." So everything is ready. We go and sit in our lounge, eat breakfast,
फिर उसके बाद फोन आने लगता है, सर गेट बंद हो रहा है जल्दी आ जाओ. सो व्हेन वी गो देयर पूरी फ्लाइट जा चुकी है, एक आदमी हाथ छोड़ रहा है, ये रोज होता है हफ्ते में, ये महीने में 20 बार होता है कि अब सारे जेट वालों को पता है कि एक आएगा जो पहले तो दूर से दिखेगा ही नहीं, और जब आ जाएगा तो इतना वो सिर्फ वही वो दिखता है, फिर कोई और दिखेगा ही नहीं. सो ही मेक श्योर कि लास्ट कॉल के बाद भी 10 मिनट ये गेट खुलवा के रखता है. फिर हम आते हैं, फिर हम अंदर जाके बैठ जाते हैं. उसके बाद फिर जब हम निकलते हैं तो पहले एयरपोर्ट पे सामान हमारा पूरा इकट्ठा करके कहाँ से पहुंच रहे हैं, उसके बाद होटल पहुंच रहे हैं, हम जब गाड़ी में बैठते हैं हमारे रूम की चाबी हमारे हाथ में आ जाती है. सर ये आपकी रूम की चाबी है, दिस इज चेक इन. हम रूम में जाते हैं, सब कुछ उसके सारा कुछ ऑर्गेनाइज, उसके बाद सबका मैसेज आता था कौन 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 से कमरे में. उसके बाद आ जाएगा कि आप साउंड चेक इतने बजे, शो इतने बजे, फिर आएगा 7 बजे की सर गाड़ी आ गई नीचे, गाड़ी में बैठ जाएंगे, सर निकले कि नहीं निकले, वहाँ पहुंचे. अभी अब ये तो हो गया मैनेजमेंट, अब आर्टिस्ट इसका जिंदा हो जाता है. उसके बाद फिर हम जब शो में पहुंचते हैं तो रिसीव भी यही कर रहा है. उसके बाद एक पीयूष के साथ ही हमारा पूरे माइकिंग ये करता है. उसके बाद जाके वहां पे हमारी प्ले करेगा एवी, उसके बाद फिर ये डीजे बन जाता है, फिर हमारे सारे ट्रैक्स ही प्ले करेगा. उसके बाद सिर्फ इसमें डीजे नहीं है, फिर ये बैकअप सिंगर भी, क्योंकि इसने माइक लगाया हुआ है, और जहां पे भी बेबी डॉग मैं सुन नहीं दी कलाइयां में वो बड़ी जच्चे तो हमारे चश्मे वश्मे हमें सब ऑफिस प्रॉपर कवर्स मिल जाते हैं, सब कुछ प्रॉपर जो जो दिया था मोबाइल्स वगैरह ऑफिस मिल जाते हैं. उसके बाद हम कर सर आपकी गाड़ी रेडी, इसको ये पता है वहाँ सैटरडे सैटरडे कर रहा है, इसको पता है कि वहाँ ड्राइवर तैयार है और कौन हमको लेके जाने वाला. फिर हम जब होटल में पहुंचते हैं तो उसके बाद वो हम होटल में पहुंचे तो मैसेज आया हुआ, सर 5:00 ये ड्राइवर है, इसका मोबाइल नंबर है, ये रेडी रहेगा, आपको इसको लेके जाना. उसके बाद हम जब सुबह उठते हैं तो कॉल इसकी आती है 5 बजे, सर उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ. मैंने कहा भाई इतना तो बीवी ने नहीं कभी ध्यान दिया, चक्कर क्या रहा. उसके बाद हम जब नीचे आते हैं तो फिर ड्राइवर को सर निकल गए, फिर हम पहुंचते हैं तो ये एयरपोर्ट पे खड़ा फिर से बोर्डिंग पास. सो दैट इज रुचिर सक्सेना इन द इवेंट लाइन इन दिस कंट्री. आई एम टेलिंग यू देयर इज नोबडी लाइक हिम, ही इज द बेस्ट इन दिस बिजनेस. कम्स फ्रॉम अ पर्सन हु हैज बीन इन द इंडस्ट्री, हु हैज बीन इन दिस वर्ल्ड फॉर 20 इयर्स. सो आई थिंक वेरी सून वी विल नीड अ बुक अबाउट रुचिर, अ मैन विद मेनी लाइव्स. ओके. Okay, so now, after all this, let's open the book and show it to the world, Richard, and you two kindly do the honor. Hanji, please, I request Sudesh ji, Kumar Paji, Khushbu, of course, Richard's mom, please, aap log bhi saamne aa jaiye. Aayo, kisi ka, Richard ke parents hain, please aa rahi hai, aayo. जिंदगी एक चैप्टर होता है, इन्होंने लिखा है एक पहले एक चैप्टर होता है जो लाइफ लव बियॉन्ड लाइफ. जब दोनों राजी होते हैं तो पहला सेगमेंट चलता है, जब दूसरा राजी नहीं होता तो ये सेगमेंट चलता है. तो कितनी उम्र होगी आपकी? हाँ, ये 25 साल तो आदमी लफ्ज उड़ाता फिरता है, उसको लफ्ज इधर से उधर उड़ाता फिरता है. फिर एक उम्र आती है जब कुछ दर्द मिलता है तो वो समेटना शुरू कर देता है. और ये किताब मुझे तो डेफिनेटली आपके एक जिंदगी का हिस्सा है, अगर हिस्सा नहीं होती आप कभी किताब नहीं लिखते. रुचिर जी के लिए पहले एक बार जोरदार तालियां. मैं बहुत खुश हूँ आज. ये बुक सोचना भी बड़ा मुश्किल काम है, सोचता ही नहीं बंदा, बड़ा बोर हो जाता है यार बुक. बुक लिखना कितना मुश्किल काम है, और यहाँ पे मैं दावे के साथ कहता हूँ इतनी बुक्स पढ़ी हुई हैं, ये बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये यहाँ पढ़ी अलग ही. और इस हाइट तक पहुंचना बड़ा मुश्किल काम है. तो मैं नहीं,
होता है नेपाली आदमी। नहीं नहीं, आपने सब बता दिया, कई बातें इन्होंने छुपाई हैं। जो हिंदी बोली थी ना, मेरे को देखे बोली, सब इंग्लिश में पहले गलत। मेरे को देखा तो मैं, क्योंकि ये जो करता है मैं। और पाजी इधर देखो, ये ना बता रहे हैं अपने के हमारे पास क्या क्या है, वो बता रहे हैं ये हमारी चश्मे उधर मोबाइल्स और हमारे सूट, हमारी अंगूठियां, ये सब तो बता रहे हैं। और भी है, ये नहीं सिर्फ चश्मे बड़ा समझ रहा था ना। और ये वाकई जो मुझे जितना समझ आया, लव लव ही आया मुझे, और कुछ इंग्लिश में करना नहीं, पर फिर भी जो आपने हिंदी में पाजी समझाया कि थोड़ा कि वाकई कुछ तो है, ऐसे तो लिख नहीं सकते। हम दुआ करते हैं कि जितनी मेहनत जिसके लिए ये एक बुक उसके पास पहुंच जाए, क्योंकि अंदर से तो यही होता है ना कि किसी के मेरा मैसेज पहुंच जाए। तो आप सोचो कि ये कुमार साहब कहते हैं कि इनका जरूर कुछ दिल में सच है, अपने सच लिखा है, तो कहीं ना कहीं कोई है, तो इनके कितने होंगे, कितने गाने लिखे हैं, ये ऐसे तो होता नहीं। तो किताब नहीं लिखी मैंने, आपने किताबें लिखने वाले बना दिए कहीं, हम इनके गाने गाते हैं, इन्होंने हर तरह के गाने लिखे हैं, आपने देखे हैं। इनकी वजह से मैं पहले तो मुंबई में रहता था, तो मैं अमृतसर, बच्चे वहां रहते थे, मैं अभी अमृतसर जाता हूँ बच्चों के पास, इनके गाने ही ऐसे हैं, मैं डरा दिए मेरे को, डैडी मम्मी है नहीं घर पे पिछले कमरे में, तो मैं आ गया अभी वहां जाओ बच्चों के पास, मैंने तो कमरे तोड़वा दिए पिछले। इन्होंने हर तरीके के गाने लिखे, स्टेमिने पे भी गाने लिखे हैं, तेन इतना मैं प्यार करा, एक फल बीच 100 बार करा, ये आप ही लिख सकते हो, आप समझते हैं स्टैमिना जो है, राइटर का सोच। तो हम, मैं, हमारे जसवंत जी बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं मेरे साथ, अचानक ही हमको मौका मिला, और ये चीज मैं खोना नहीं चाहता था, ये आपका प्यार है, ये हमारी पार्टनर है, हमने बहुत काम किया है, और ये बुक आपकी बहुत सुपर डुपर हिट हो, और मतलब सब पढ़े इसको, वाकई मुझे ये लगा प्यार है, प्यार हर किसी के लिए होता है, प्यार सिर्फ एक के लिए नहीं होता, बच्चे के लिए भी होता है, वाइफ के लिए भी होता है, फिर वाइफ के लिए होता है, सिर्फ वाइफ के लिए होता है। तो बाकी जो है ये समझने की बात है कि आप कहीं भी इस चीज को ले जाओ। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू, आप ऐसे ही बुक लिखते रहें, और इनका साथ नहीं छोड़ना वो भी जरूरी है, चश्मे बोर्डिंग पास, ये मतलब कुछ हो जाए इन्हें मैं कभी नहीं छोड़ूंगा, ये सब मेरे बड़े भाई जैसे हैं। ये पैसे कमाने के लिए आया, आप इतने लोग हम लोग इकट्ठा हुए इसलिए कि इसने कमाया होगा ना हमें, वरना इस तरह से कोई आता भी नहीं खड़ा होने के लिए। इसकी कमाई है कि हम लोग के साथ खड़े, और इसकी अच्छी बात है, पहले मैं गाने को छोड़ देता था, ये मुझे भी मैनेज करते हैं, वो संभाल लेते हैं ये लोग, ये बिना पूछे एडवांस उठा लेता है, तो मैं कह अब गाना लिखना पड़ेगा आपको, तो मुझे नहीं, नहीं आपको लिखना पड़ेगा आप गाना, ये ऐसी शरारतें करने लग गया, तो पहले से 4 पैसे ज्यादा भी आ रहे हैं, लेकिन लम्बा लम्बा इसको भी हम कमा रहे साथ। हम ऐसा कभी कभी होता है पूरे शहर में कि किसी को हम जाने नहीं देना चाहते, अफोर्ड ही नहीं कर सकते, ये उसमें से खाते हैं, इसको हम कभी जाने नहीं जाए। और अभी इनके मम्मी यहाँ पे है, आई थिंक हम लोग एक चीज कहना चाहूंगा कि हम लोग ने लाइफ में जो भी एज अ ब्रांड मीट ब्रोस हमने जो भी कमाया, चाहे बेबी डॉल चिट्ठी कलाई या जो भी है, लेकिन रुचिर हमारी एक वन ऑफ द बेस्ट कमाई है हमारी लाइफ की। वी फील वेरी रिच, वी फील वेरी रिच टू हैव हिम इन आवर लाइफ। क्या बात, Now he has completed his novel, because it was supposed to be published 7 years back when he was studying, but he didn't complete it.
I will think I am not able to complete it. What should I write? What should I do? But for this also, he is having one inspiration, that one of his friend. She wrote one, her book was published. So then he was having the competition that, well, she can, she has written by the inspiration of mine. She heard about that he is writing a novel and he has not yet completed. Then she said, okay, I am going to publish. And she published her novel. He said, she can publish and I am better than her. Why can I not complete my novel? Then he completed in last 3-4 months. And then he went. And he was sending his book to many authors, many publishers. But he was not finalizing it. I said, when everyone is liking your novel, and why you're not, no, I will do it, but I am not able to complete it. I will, whenever I will feel them. Now he has completed. And I feel that he will continue with the more novels. Wow, that's amazing. I'm sure. You come up with this. Yeah, Akash, please. Akash. Okay, I got it. Actually, guys, I'm going to make it kind of short for you. When I met the Meat Bros first, this guy named Richard came and I looked at him. I was like, oh my God, dude, what is he going to do? He's been with these guys for the longest time. He's the hardest worker. I had a show with the Meat Bros a very long time ago. He picked me up at Ujjain. That's where he stayed. Usne mujhe garam garam pohe khilaye, jalebi. Usi gali mein cricket khilaya. Usne mujhe bowling bhi di. नहीं मम्मी ने खिलाया था, रुचि नहीं खिलाया था, और क्योंकि हम लोग बाहर खाए थे, और फिर इसने मुझे बॉलिंग भी की, उसने मुझे आउट भी किया, एंड जब भी इसने मुझे आउट किया, मैं जानता था ये लड़का यार, ये विनर है, चैंपियन, जस्ट लाइक एवरीबॉडी, एंड आई ऑलवेज न्यू ही वाज गोना बी द हार्डेस्ट वर्कर, एंड यू नो व्हाट, जब भी रुचि सोता है, क्योंकि मैं इसे घर पे गया हूँ, इसको आप उठा नहीं पाते हो, क्योंकि इतने थपके आते हैं, ही वर्क सो हार्ड डे इन डे आउट, आई ऑल्सो विश बी ब्रोस के बाद वो स्टोरी हमारी बाद में हो जाएगा. रुचि, आई लव यू, गॉड ब्लेस योर लाइफ बियॉन्ड लव, एंड वन लास्ट थिंग, जो भी लड़की इसके साथ प्यार या मोहब्बत में आएगी, यू विल बी द लकीस्ट गर्ल, बिकॉज इफ ही कैन लव द ब्रदर सो मच, ही विल लव हिज वाइफ इवन मोर देन दैट. दैट्स ट्रू. वी लव यू रुचि. आई डाउट दैट. आई एम टेलिंग यू, ही रियली लव्स अस. आकाश, इसका अलग कनेक्शन. आकाश, तूने तो डिसाइड कर लिया कि रुचि तेरे पास आ रहा है. रुचि से पूछा कि वो आना चाहता है कि नहीं? अच्छा, अभी हरवीक पाजी कुछ शब्द बोलेंगे. वैसे कहावत था हिंदी में कि हाथी के पांव में सबका पांव, इतने बड़े बड़े लोगों ने बोल दिया, तो मेरा बोलना तो वैसे बनता नहीं, लेकिन यहाँ तक लव की बात है तो इंग्लिश में कहावत है लव बिगेस्ट लव. जैसे कुमार पारी ने बोला कि ये सिर्फ प्यार की बदौलत इतनी बड़ी हस्तियां यहाँ पर खड़ी हैं, क्योंकि ये कमाई है शहर में. काम हो तो नाम बनता है, नाम के कारण काम नहीं बनता. तो जोरदार ताड़ियां, मैं सर बोलूंगा सर, सर के लिए, क्योंकि इनकी सादगी ही ये बता रही है कि ये कितने बड़े गुण के मालिक हैं. और जहाँ तक लव की बात है, आजकल वैसे भी नई जनरेशन की बात है कि प्यार सिर्फ दो ही जगह मिलता है, या शाहरुख की फिल्मों में या किताबों में. तो ये किताब लिखी हुई है, तो वैसे लहरी पाजी, क्योंकि लहरी पाजी इनको बड़ा प्यार करता है और मैं लहरी पाजी को बड़ा प्यार करता हूँ, मैं इस वजह से यहाँ पे खड़ा हूँ. तो हम लोग कॉमेडी की वजह से जाने जाते हैं, और वैसे भी जहाँ से हम बिलोंग करते हैं वो पंजाब है. जितने भी दुनिया में बड़े बड़े प्यार करने वाले हुए हैं, कुमार पाजी जानते हैं, सब वहीं से हुए हैं. हीर रांझा, सस्सी पुन्नू, सोनी महिवाल, बाबा राम रीम हनीप्रीत. तो सब इश्क वालों को समर्पित. तो मैं तो इतना जानता हूं कि गुरबाणी में लिखा है कि जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभु पायो. तो ये प्यार की बदौलत ही सब लोग खड़े हैं. जिसने भी प्यार किया है वही ये चीज समझ सकता है, और प्यार के सिवा कुछ नहीं है. और ये प्यार पाजी को समर्पित, और जितने जो भी इन्होंने यहाँ पे लिखा है, मैं जरूर पढ़ूंगा इसको, और आप लोग भी पढ़िए. क्योंकि क्या है कि किसी ने कहा है कि पढ़ना है तो इंसानों को पढ़ो, वहां लिखा होता है किताबों से ज्यादा. तो इनका चेहरा बता रहा है कि आने वाले जमाने में बहुत सारी किताबें लिखने वाले हैं, इसलिए ये मौका ना गवाए इसको पढ़ने का. हम कह सकते हैं कि पहली किताब हमने पढ़ी थी. थैंक यू सो मच. ये बहुत अच्छी मिमिक्री करते हैं, हम बड़े फैन हैं इनके. एक बार दारा सिंह जी मुबारकबाद दे दें अपने नाम. भैया श्री वाणी बोलिए कि सबसे झगड़ा होए, लेकिन उससे झगड़ा ना करे जो आपसे तगड़ा होए. काका, मैं बड़ा खुश हूं तुम्हारी किताब. ऐसे तो मेरा किताब हिंदी में थोड़ा टाइट है. लहरी पाजी ने मुझे एक बार कहा कि दारा जी, आप इतने बड़े अमीर आदमी हैं, लेकिन आप हिंदी फिल्मों में पंजाबी मिक्स करते रहते हो. मैंने कहा उर्दू के पठे, क्योंकि प्यार है हमारा बोल देते हैं.
क्योंकि मैंने कहा भी मैंने दूजी क्लास में भी अंग्रेजी का ऐसे लिखा था, सुन लो नहीं गिनाता था, बांस देर वाजे लोमड़ी, शी वाज मेरी हंगरी, शी वाज मेरे खेतों में आई, आई वाज का कटने शी वाज आकड़ पाई, भाई आई से निकल बार, शी से नहीं निकलना, आई वाज ने डंडा मारा, शी वाज मर गई। मॉरल मॉरल भी है, लोमड़ी मेरे खेतों में क्यों आई, ना आती ना जान से जाती। जय श्री राम। Another big fan of Sir Richard is his friend Tapsi. Can we keep these have you here? Because ne kuch bahut pyar se likha hai, and she's a, one of the nicest innocent girl. Police ka naam hi humne Poli rakha, ye bhi bahut jaldi aap dekho gaya Bandi Goli star, bahut jaldi star. Good evening, ladies and gentlemen. Aur main aaj just baithi thi and maine dekha ki hamesha main crossword aayi hu books khareedne ye wo. But being a part of Meet Brothers and I met Richard over there, और मैं उसकी book launch पे आई हूँ, so it really makes me feel so vivacious, so privileged. So thank you Richard for having me here. और just मैंने बैठ के एक life beyond love पे कुछ शायरियाँ लिखी है. तो just एक लड़की ने प्यार से देखा, तुम्हें दिया एक look, कैसे हो गए तुम उसके साथ hook, और क्या बात है तुमने लिख दी एक book. एक लड़की ने प्यार से देखा और तुम्हें दिया एक लुक, कैसे हो गए तुम उसके साथ हुक, क्या बात है तुमने लिख दी उस पे एक बुक. दिस गोज एज ए प्रमोशनल वीडियो. प्यार अंधा है, पागल बनाने का धंधा है, इश्क भला ही गंदा है, बट रुचिर तू उसमें पढ़ने वाला एक अल्लाह का बंदा है. प्यार प्यार इश्क मोहब्बत धोखा है, प्यार इश्क मोहब्बत धोखा है, पर गिर के संभलने वाले वही बेटा सही मौका है. और एंड में मैं इतना ही कहना चाहूंगी रुचि कि आई जस्ट बाल अच्छे हो जाएं, इसलिए हम लगाते हैं डफ, और बुक अच्छी अच्छी लिख जाएं, तो हम लिखते हैं लाइफ बियॉन्ड लव. और जैसे मेरे हरमीत सर बोलते हैं कि वन लाइनर, तो रुचिर तुम्हारा सबका वक्त आता है बट मैं चाहती हूँ तुम्हारा जमाना है. बहुत अच्छा, इसको एक इसे बोला मेरे को असिस्ट करना है, तो मैंने इसको दो लाइन थी अभी तक कम्प्लीट नहीं किया इसने. ये दिल दिल की बातें, मर्जी की बातें लिख रही है. मैं कहीं प्रोफेशनल काम है इसमें, इमोशनली जी प्रोफेशनलिज्म चाहिए थोड़ा सा. शायरी नहीं चाहिए बिल्कुल भी, कट टू कट बात चाहिए. ये आदमी वो काम कर सकता है तो लिख रहे हो, वही गाना लिखना है. एक चार लाइनें मैं गाता हूँ इनके लिए, फ्रेंडशिप पे गाना लिखा था मैंने आप सबके लिए. आजा लड़े फिर खिलौनों के लिए, तू जीते मैं हार जाऊं, आजा करें फिर वही शरारते, अच्छा ये इसके बाद जो लाइन अगर पंजाब से नहीं होते तो कभी लिख नहीं पाता ये लाइन. मीठी सी वो, सुर नीचे से लिया था इसको, मेरे तेज गाना था. मीठी सी वो गाली तेरी, सुनने को तैयार हूं मैं, तेरा यार हूं मैं, ओ तेरा यार हूं मैं. क्या बात, ये है ना 24 घंटे एक्टिव रहता है. अगर हम स्टूडियो में कोई काम कर रहे हैं, हमें एक्शन चाहिए तो एक्शन बन जाता है, रिएक्शन चाहिए तो रिएक्शन बन जाता है. गाने को बोल दो रेडी है, डांस करने को बोलो रेडी है, मतलब कुछ ऐसा नहीं झिझक नहीं कि नोन है इसके ऊपर, नो कभी सुनी नहीं है मैंने. मेरे को लगता है ये यस फैक्टर से बना. गॉड ब्लेस यू, आपकी किताब बुलंद हो, और मुझे लगता है जितने लोग होते हैं तो मंगवा ही लेंगे ना. एक बुक ही तो है लाइफ में, लेकिन जिंदगी लिखी हुई है बंदे ने किताब. ठीक है, और मिस्टर रंजन कहीं जा सकते नहीं थे आज, आज चले गए, आधे आधे आए हो आधे नहीं आए ना, आधे फंक्शन हो गया. घर से निकलते रास्ते गलत मिल जाते आपको कैसे. अच्छा मीत ब्रोज अंजन पहले तीनों एक साथ बेबी डॉल चिट्टे हम लोगों ने चारों ने गाने बनाए हैं. अभी ये थोड़ा सा ये फासला है थोड़ा सा बस इनमें अब अंदर आया.
लेकिन फिर भी साथ हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं, आगे बढ़ते साथ में ही है सर। अंजन आप रुचिर को तो जानते हैं? हाँ जी, ये मानते भी हैं कि नहीं? मानते हैं, बोलो। इसकी भी तीन चार पांच साल की मेहनत मैंने करते हैं, सेवन इयर्स ना। तो यस यस, फर्स्ट ड्राफ्ट से ये मेरे को बताता था कि मैं कुछ लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ। तो चेतन भगत यही है, हमारे हमारे घर पे ही है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन और बहुत बहुत शुभकामनाएं तुम्हारी ये बुक फाड़ देने। Alright, I think it's about time now. Let us just have a look at the book. So Ruchir, please, Ruchir, me brothers and everyone else, I request you to kindly mobile niche karo. Excuse me. Mobile niche karo. Mobile niche karo. Kam hai to koi aur bol de bhi सर, जो भी चीज़ दिल से लिखी गई हो, जो चीज़ अपनी रूह से निकली हो और एक सच्चे इंसान से निकली हो, जो अपनी पूरी शिद्दत से, मतलब हम तो मीत ब्रदर्स आज आए इसलिए हैं क्योंकि हम ये वाउच कर सकते हैं, हम गारंटी दे सकते हैं कि ये वन ऑफ द मोस्ट ऑनेस्ट, हार्ड वर्किंग और सिंसेयर आदमी है। तो जो चीज़ ऐसी रूह से निकली हो और प्यार से निकली हो, वो एक बहुत बड़ा मैसेज है दुनिया के लिए और सबको जाके बुक पढ़नी चाहिए, बिकॉज कहीं ना कहीं कुछ ऐसा सीखने को मिलेगा जो आपको किसी और किताब में नहीं मिलेगा, ये हमारा मानना है। बिकॉज भाई ने बहुत दिल से लिखा है और एट अ यंग एज इन अ वेरी डिफरेंट प्रोफेशन, तो बहुत अलग चीज़ें हैं इसके अंदर, कॉम्बिनेशन बहुत अलग है। रुचिर का जो बैकग्राउंड है, जो काम कर रहा है और इसका जो पर्सनल एक्सपीरियंस है और इसकी जो सिंसियरिटी है, वो सब मिला के इस किताब के अंदर एक फिक्शनल स्टोरी है लेकिन इसके अंदर बहुत रिलेटेबल स्टोरी है। आज के जो एक हर ज़माने के साथ सोच विचार बदल जाता है और रहन सहन का तरीका बदल जाता है, तो जो हम जिस एरा में हम चल रहे हैं, इस एरा में सब कुछ बहुत पर्सनल हो गया। हर आदमी के पास अपना मोबाइल है, हर आदमी की उसके अंदर उसकी ज़िंदगी है, तो आप दूसरों के बारे में सोचने का टाइम नहीं है। तो ये जो बुक है, ये आज के ज़माने के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आज से 10 साल पुराना इमोशन है, जब एक अनकंडीशनल लव जैसी चीज़ हुआ करती थी, तो आज भी है उसको। ये जब आदमी बुक पढ़ेगा तो उसको रियलाइज़ होगा कि किसी दूसरे की खुशी के लिए कुछ करने में जो खुशी मिलती है, उससे बड़ी कोई खुशी नहीं है। तो ये बहुत अच्छी एक गाइडलाइन है फॉर एवरी रिलेशनशिप। एक जो हम लोग बहुत सारे लोग हैं जो गूगल करते हैं, जो अखबारों में पढ़ते हैं, रिलेशनशिप के ऊपर कोई कॉलम आता है, जब कोई बड़ा आदमी लिखता है कि रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है तो ऐसा करो वैसा करो, ये बुक पढ़ोगे तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि रिलेशनशिप इज़ नथिंग एल्स बट लविंग समबडी अनकंडीशनली। सो हम इसलिए आए हैं क्योंकि ये किताब बहुत ऑनेस्ट है, बहुत करेक्ट है, हमने पढ़ी है, इसलिए बता रहे हैं कि इट्स वन ऑफ द बेस्ट बुक्स। ओपन होते ही अमेजोन पे तो सोल्ड आउट हो गई थी। सो यू ऑल हैव टू गो एंड रीड दिस, और जितने जितने लोगों को प्यार से कोई लेना देना है, दे हैव टू रीड दिस बुक कॉल्ड
It's called A Life Beyond Love, and it's one of the most honest books on relationships and love that you can ever read. And girls, you're going to love it, because aise ladke aajkal milte hi nahi. So this is about a boy who's honest and who went all the way to the other side for a girl to give her what she wanted. So all the girls, you must read it, and all the boys, you should read it to please your girls. Big bros ke liye ye hum bol sakte hain Rachel ki dusri life janne ka mauka ho raha is book ke through unki second life ye bol sakte hain कि बिल्कुल, बिकॉज जैसे मैंने बोला कि इस बुक में हमें बहुत सीखने को मिला कि कैसे एक प्यार के अंदर कोई डेफिनेशन नहीं होती, कोई रूल्स नहीं होते. प्यार के अंदर वही सच होता है जो आपके दिल को लगता है, और अपने दिल की आवाज़ सुननी चाहिए. तो इसके अंदर हमें तो यही सीखने को मिला कि अनकंडीशनल लव करो, और जैसे ही जहाँ पर एक्सपेक्टेशंस आ जाते हैं वैसे ही वहाँ से प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं. तो कहना आसान है, करना मुश्किल है, लेकिन जो माउंट एवरेस्ट चढ़ना भी मुश्किल है, सक्सेस भी मुश्किल है, लेकिन अगर आपने कर लिया उसके बाद जन्नत हासिल होती है. देयर इज़ लव बियॉन्ड लाइफ बियॉन्ड लव, कि आपको अगर जन्नत हासिल करनी है इश्क में तो इट हैज़ टू बी अनकंडीशनल. वही हमने सीखा, एंड दैट इज़ व्हाट दिस बुक इज़ ऑल अबाउट, दैट इज़ व्हाट सर रुचिर इज़ ऑल अबाउट. एक्चुअली कॉलेज में जब मैं था, सो आई मेट अ गर्ल, मतलब शी इंस्पायर्ड मी टू राइट समथिंग. सो वैसे तो बुक फिक्शन है, बट सम इंस्टेंसेस आर देयर व्हिच आर इंस्पायर्ड बाय दोज इवेंट्स दैट हैपेंड एट दैट टाइम. इट टेक मी 7 इयर्स टू राइट दिस बुक, एंड नाउ आई एम हैप्पी दैट इट हैज फाइनली कम आउट. एक दोस्त के ऊपर अगर बुक लिखने का चांस मिले आपको तो प्लीज क्या चाहेंगे सर, क्योंकि इनकी पूरी जिंदगी आप जानते हैं, हम ये बोल सकते हैं. सर आप ये बुक देखोगे ना, सबसे पहला नाम जो मैंने थैंक्स मेंशन किया वो यही है. एंड या एंड आई वुड रियली लव टू राइट अ नॉन फिक्शन बुक, एंड ऑब्वियसली एज यू टोल्ड कि मैं इन्हें असिस्ट कर रहा हूँ एक उसमें, एंड आई रियली वॉन्ट टू फिनिश दैट. इनफैक्ट मैं इन्हें बोल रहा हूँ कि दैट यू गिव इट टू मी, आई विल सेंड टू पब्लिशर्स एंड ऑल दैट. आई रियली वॉन्ट टू टेक केयर ऑफ दैट ऑल्सो. एब्सोल्युटली. मैं आपने इतना अच्छा अच्छा बोल दिया है, वो भी इंग्लिश में. मैं तो बस यही करूँगा कि फटाफट अभी मैं बुक खरीदूँ यहाँ से. यहाँ होगी ना रिलीज, तो सब सुन लो, रिलीज़ हो चुकी है. और ये आप सब ऑडियंस को बोल रहा हूँ जो न्यूज़ सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो ये आपके लिए लिखी है, और आपने लेनी भी है, इसको पढ़ना भी है, और इस पर अमल भी करना है, मतलब प्यार भी करना है. और लेकिन ऐसे प्यार करना है जिन्हें जैसे इन्होंने बताया, वो प्यार नहीं करना मतलब वाला, ये है एक अच्छा प्यार. और मुझे भी टाइम पे मिल जाती कहीं उस उम्र में तो मैं भी काम आती. चलो कोई बात नहीं, लेकिन थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू, इसी तरह तरक्की करते रहें, बस मेरी दुआ है. और एक एक बात और कहना चाहूँगा कि हर इंसान की रिलेशनशिप में कोई ना कोई अप एंड डाउन रहता है, कॉम्प्लिकेशन रहती है, कई बार बहुत बड़ी बड़ी कॉम्प्लिकेशन रहती है, और समझ नहीं आता कि हम कैसे करें. बिकॉज हर जगह डॉक्टर्स तो हैं, और हर जगह लॉयर्स भी हैं, हर जगह पुलिस भी है, साइंटिस्ट भी हैं, लेकिन लव का डॉक्टर जो कहते हैं, या लव का एक कंसल्टेंट, रिलेशनशिप कंसल्टेंट, हिंदुस्तान में अभी ज़्यादा है नहीं, ना ऑलमोस्ट ना के बराबर है. तो कहाँ ढूंढें आप सोल्यूशन अपने प्रॉब्लम्स का? हर आदमी जो ये इंटरव्यू देख रहा होगा सोच रहा होगा यार कि थोड़ी बहुत जो भी प्रॉब्लम है मैं उसको भी सॉल्व करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर लव की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो आप काम में तो झंडे गाड़ देते हो. आप लोग इंटरव्यू लेने में मस्त हो, कैमरा वाले भैया जो कैमरा ले उसमें उनको मज़ा आता है लेने में, लेकिन अगर टेंशन चल रही हो कि घर पे गर्लफ्रेंड या बीवी से झगड़ा चल रहा है, प्रॉब्लम चल रही है, तो आदमी का पूरा संतुलन बिगड़ जाता है. तो क्योंकि यहाँ कंसल्टेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ डॉक्टर नहीं है, तो उसके लिए लाइफ बियॉन्ड लव है. और इसके अंदर इन्होंने कोई सोल्यूशन ऐसा नहीं दिया है कि लव के क्या प्रॉब्लम्स के क्या सोल्यूशन है, इन्होंने एक ही सोल्यूशन दिया है, और उसी वो सोल्यूशंस वो ऐसी टैबलेट है जिससे सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं. दैट इज लव लाइफ, हाँ रामबाण, लाइफ बियॉन्ड लव विच इज़ अनकंडीशनल लव. अनकंडीशनल लव एंड विदाउट एक्सपेक्टेशन अगर आप करोगे तो आप रियलाइज करोगे, अरे वाह, मैंने तो कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करा अपनी गर्लफ्रेंड से और यू नो बीवी से, और मैंने सिर्फ उसके लिए करा ही जिंदगी में. तो जब आप सिर्फ करोगे और कुछ एक्सपेक्ट नहीं करोगे तो कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं. लास्ट ऊपर से वैलेंटाइन वीक चल रहा है, तो ये बुक लॉन्च होने का सही वक्त हम ये बोल सकते हैं इसके लिए. और दूसरा एक सॉन्ग हो जाए आप तीनों से मिलके रेशल के लिए. भाजी भी बहुत अच्छा गाते हैं, और ये हमारे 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 स्टाइल में बेबी डॉल गाएंगे हमारे. हम तो गाते रहते हैं आज भाजी से, हम सुन कुछ सुनते हैं जगराता स्टाइल में से कुछ सुनाओ सर, बेबी डॉल है कुछ. हमारे जगजीत सिंह जी को अगर गाना मिल जाता बेबी डॉल,
शुरू पहले आप गाएंगे असली वाला, फिर मैं जगजीत सिंह। सोने सोने पटोले लखा एने अकदियां रहंदियां अखा, मैं की दसा अपनी वे ए चन करदा है तरीफा। अगे हुस्न ते कोने कोने ये दुनिया पित्तल दी, यहां छोटा ना, ये दुनिया पित्तल दी, ओ बेबी डॉल में सोने। क्या बात है, हमारे जगजीत सिंह जी उनके जैसे कलाकार हो नहीं सकते, माहौल भी अच्छा है, प्यार वाला, लव वाला। तो जगजीत सिंह जी को अगर आपका गाना मिलता, आप उनसे गवाते, तो उन्होंने तो अपने अंदाज में गाना था। जी जी। पहले शक्ल बना ले थोड़ी। सर ये चश्मा देंगे प्लीज, एक सेकंड प्लीज, थैंक यू सो मच। शुरू कर दुनिया आ तो गए हैं वैसे सारे। ए दुनिया पित्तल दी, क्या बात, बेबी ढोल में सोने दी, ए दुनिया पित्तल दी, पित्तल दी, बेबी डोल। एक बड़क भी मारूंगा, खुशी का मौका है पंजाबी। डुर्रा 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 डुर्र डुर टुर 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 कुमार बाजी, can we have you here for thank you बाजी two bites। भाई एक title song love life beyond love पे एक title song भी लिखना चाहिए हमें। हाँ तब picture बनेगी। Find a sponsor brother, ready to do that। Get the advance। आप तो second गाना बना लिया, आपसे डर लगता है, मेरे को लगता है इसका तीसरा version निकाल दो। अभी क्या बोलूँ था? कुछ नहीं, बस पूछ रहे हैं कैसा लग रहा है। ब्लेसिंग साथ में ही है, अभी स्पेशल नहीं आ रही, जब से मिले तब से साथ में चल रही है। किताब को ब्लेसिंग देनी लाइफ में कि जो इनकी फीलिंग है वो सब तक पहुंचे, और प्यार से कुछ नहीं होता, मैं समझता हूँ अंडरस्टैंडिंग से होता है। प्यार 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 को करता, लेकिन प्यार को अंडरस्टैंड करना पड़ता है, रिश्ते आगे बढ़ते हैं। तो ये जो किताब है, लेकिन इनकी फीलिंग है, अगर दर्द नहीं होता तो किताब नहीं होती। तो जैसे इन्होंने बताया कि 7 साल पहले इन्होंने लिख दिया था, 25% बाकी था, वो हादसा अभी हुआ कि पहले हो चुका था। असल पुराना, ये फीलिंग्स पुरानी है, फीलिंग पुरानी है, लेकिन ताजे ताजे अक्षरों में इंग्लिश में लिखी गई है। हिंदी में क्यों नहीं लिखी बुक में कुछ? मेरे को इतना प्यार नहीं करते ना। आपसे करते हैं, इंग्लिश वालों से। सो आई कैन स्पीक इंग्लिश समटाइम, बाकी ये संभाल लेते हैं मेरी इंग्लिश को बीच में। मेरे पर इंग्लिश की बड़ी तंगी थी, तो मैंने अपनी तंगी इंग्लिश की गानों में डालनी शुरू कर दी। अच्छा, रिक्वेस्ट पाइया ने, परमिशन पाइया ने, जो भी था, तो हिट होनी शुरू हो गई। क्या मेरी कमी पेशी पूरी होगी, तो मैंने जो बोलना था बोल दिया, पन्ना पन्ना किताब का खोल दिया। क्या बात है पाजी, आपका एक गाना मैं जरूर बोलना चाहूंगा कि आपका गाना एक बड़ा हिट है, बच्चे बच्चे की जुबान पे है, वो गाना था तारे गिन गिन याद तेरी मैं ते जगा रातां नूं सोजना अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं। ओ हो हो, ये गाना इन्होंने लिखा था मेरे ख्याल में सैड सॉन्ग, सैड सॉन्ग लिखा तो बाद में बन गया वो। तो अगर वो सैड सॉन्ग होता तो ऐसे होना था, तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ते जागा रातानू रोक ना पावा अड़िए गम दियां बरसातानू। ओ तो ये मतलब आपके गाने ये बड़े, मैं आप बदनसीबी हैं मेरे हिसाब से। वो राइटर कितने फेमस होते हैं, इन्होंने ये गाना लिखा, ये गाना, एक ही गाना होता है तो उनका गाना बोल दें, आपके क्या बोले, हजारों लाखों गाने लिखे हैं, तो इनका अपना नाम ही फेमस हो गया, कुमार पाजी। कुमार जी, अभी रिसेंटली हमने गाना किया है बीट ब्रोस और पेपोन के साथ, मैं चाहता हूँ उसकी चंद लाइन आप गाइए, उसमें एक एक फीलिंग है, हमें पता नहीं था आप हमें इतना प्यार करते। एक्चुअली वो गाना बिल्कुल, हाँ वो गाना बिल्कुल एप्ट है इस बुक के हिसाब से। तो अगर कोई बोले कि इस बुक पे आपको कौन सा गाना याद आता है, तो वही गाना जो कुमार पाजी ने लिखा है। ये तो सीडी लगा देंगे नेक्स्ट टाइम। लाइव सर, इसके लिए तो लाइव ही गा के सुनाएंगे हम। मेरे अलावा जान गए सब, मुझ पे तू कितना मरदा है,
मुझे कैसे पता ना चला कि तू मैनु प्यार करदा है, मुझे कैसे पता ना चला कि मेरा इंतजार करदा है। तो इस किताब के अंदर रिया और रेहान की जो स्टोरी है उसमें ऐसा कई बार हुआ है कि कभी रेहान को नहीं पता लग रहा, कभी रिया को नहीं पता लग रहा, इसलिए बाकी आगे की पिक्चर देखने के लिए बुक पड़ी है। इश्क वही है, सदियों से हमारा पहली बार होता है, हमारा दिल टूटता है, हमें अलग सा लगता है, वो इश्क सदियों से जिंदा रहता है। जिसको पहली बार प्यार होता है उसके लिए नया, जिसका पहली बार टूटता है उसके लिए नया सिर्फ, लेकिन ये सदियों से ऐसे ही होता है, ऐसे ही होता है। रुचि ने किताब लिख दी, बस बस इश्क इश्क होता जी। तेरे इश्क में लगाए हमने कितने चक्कर, तेरे इश्क में लगाए हमने कितने चक्कर, 71, 72, 73, 74, 75, 76। ये जो इश्क नहीं आसान, ये मतलब आप ही जिन्होंने किया हो वही लिख सकते हैं। ये मतलब बहुत सुपर डुपर हिट हो, ये बुक देख के आपको इंस्टॉलमेंट का भी कोई फिक्र नहीं होगा। मैं पता क्यों, क्योंकि आप लव में इतना खो जाएंगे, आप चीज़ें नहीं लेंगे इंस्टॉलमेंट में, आपको प्यार ही प्यार, तो ये बड़े फिक्र खत्म हो जाएंगे आपके। यहाँ पे जो तस्वीर है ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, सब रिवील कर रही है। देखिए आप अगर ये पढ़ लें और इसको पढ़ लें सिर्फ, क्या बात है, मतलब इनको मिल गई है और ये वेट कर रहे हैं ना। अब फिर रुच नहीं है हमारे। अच्छा, तोते उड़े हमने, वैसे तोते उड़े, ये हमारे से रुच नहीं था यहाँ पे बंदा। ओ, ये अच्छा। तोते हमने उड़ाए काम से, क्या बात, प्यार से इन्होंने उड़ाए हैं, काम से हमने उड़ाए। ये तीन न तीन, एक कुमार है, एक मनीमेहता है, गर्मीत है, विद लव, फोर्थ लव छोटा सा रखा इन्होंने। भाजी एक्चुअली रियल अंदर सीक्रेट ये है की ये भी रुचिर है और ये भी रुचिर है। अब ये मिस्ट्री क्या है जानने के लिए पढ़िए। जी हाँ बहन भाइयों, जी हाँ, ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से बिफोर यू गाइस गो, हरमीत मैं इतना कहना चाहता हूँ, रुचिर आई एम सो हैप्पी फॉर दिस, एंड आई हैड वन सॉन्ग, मेरा भी नया गाना है नागिंदाज, एंड दिस वन जस्ट फॉर यू एंड योर बुक। अंधेरी रातों में आ जा तू बाहों में, तुझको मैं ले लूंगा बातों ही बातों में, तो दूरी मिटा सामने आ, मैं हूँ एक स्टार, ये गाना है फार लिमिट्स के बाहर, इसका कॉन्फिडेंस ये पूरी हिला देता ऑडियंस, रुचि तेरा फ्लो करे ग्लो, तेरा फ्लो करे ग्रो, उसमें तुम कर लो आज नागिन डांस, बो आई लव यू रुचि। क्या बात, क्या बात, क्या बात, ये गाना मैंने लिखा था, कहाँ से उकला, नागिन डांस नच, और मेरा नया आ रहा है नागिन डांस, इट्स अनदर वन। यहाँ तो वॉर हो चुका है कि इनका गाना इन्होंने कॉपी करा है या किसने क्या करा है, ये देखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा अगले एपिसोड। बेस्ट ऑफ लक, ऑल द बेस्ट, लव यू रुचि, हमारी जिंदगी में रहो, हम जो ना कह पाए आपको, और अपना आशीर्वाद हमारे पर बना के हाथ ऊपर, ऑल द बेस्ट ब्रदर, कभी फ्यूचर में हमारे साथ भी, थैंक यू सो मच रुचि, लव यू रुचि।